नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। जैसा कि लिखा है अलविदा खांसी, तो क्या ये सच में अलविदा कर देती है खांसी को? मतलब खांसी कैसे ठीक होती है या नहीं होती, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे हम इस का प्राइस से, ठीक है। तो इसका प्राइस जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर 99 रुपीज़ है, ठीक है। और ये लगभग 2 साल तक चलती है, मतलब इसकी एक्सपायरी डेट जो इतनी ही रहती है। बाकी के तो ये थोड़े से दिन में ख़त्म हो जाती है। जब तक आपको खांसी रहती है तब तक यूज़ करो, खांसी बंद हो जाए तो फिर यूज़ मत करो। जब खांसी चालू हो वापस से यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, देखो खांसी तो आपको पता ही है वायरस से फैलता है। मतलब कि अगर आप किसी खांसी वाले व्यक्ति के संपर्क में जाते हैं तो इससे भी आपको खांसी हो सकती है। और इम्यूनिटी सिस्टम, अगर जो आपका इम्यून सिस्टम होता है वो अगर कमज़ोर है, मतलब आपकी जो इम्यूनिटी है वो अगर कम है, तो आपको भी खांसी वगैरह ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो अब बात करते हैं ये कफ सिरप के बारे में। क्या इससे खांसी ठीक होती है? जी हाँ, इससे खांसी ठीक होती है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। अभी मेरे को काफ़ी दिनों से बहुत खांसी चल रही थी, लेकिन अभी जो है ठीक है। और ये कफ को भी ड्राई करती है, जैसा कि इस पर लिखा है इधर, ठीक है। आपको यहाँ पर दिख जाएगा, मैं आपको बताता हूँ। ये देख सकते हो आप, ड्राई कफ, स्मोकर कफ, मतलब जो सिगरेट वगैरह पीता है जिनकी वजह से उनको कफ जम जाता है, उसको भी ये रिमूव करता है। और आपको नॉर्मल वाला कफ है उसको भी ये रिमूव करता है, ठीक है। आपको मैं बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि आप जो है इसको जब भी यूज़ कर रहे हो तो इसके बाद जो आपको हल्की सी नींद आ सकती है, जैसा कि इसकी वार्निंग में लिखा है और क्लियर लिखा है कि 4 से 6 घंटे तक आपको कोई भी गाड़ी वगैरह नहीं चलाना चाहिए, मशीन कुछ नहीं चलाना चाहिए। तो अगर आप घर पर हो और एक इसको पी रहे हो तो आपको मतलब घर पे ही पी सकते हो आप इसको। ये नहीं कि आपको ने इसको पी और यहाँ पर कहीं भी निकल लो घूमने फिरने, तो वो आपका रिस्क रहेगा। क्योंकि इसके बाद हल्की सी नींद वगैरह आती है, जैसे कि आप गाड़ी चला रहे हो ऐसे में अचानक आपको नींद वगैरह आ जाए। वो नींद अपन इस पर लिखा है, क्लियर ही लिखा था वार्निंग, ठीक है, वार्निंग में। तो मतलब नींद आने वाली प्रॉब्लम हो सकती है इसको पीने के बाद। तो इसलिए इसको आप अच्छा है कि आप घर पर ही यूज़ करें इसको। रात को सोने से 1 घंटे पहले या सोने से आधे घंटे पहले ले लें। हाँ, या सोने के बाद भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको अच्छी नींद आएगी। और सुबह घर पर भी जब आपको खांसी चल रही हो तब आप ले सकते हैं, खाना खाने के बाद ले सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो यही है इसकी प्रॉब्लम, और मैंने सल्यूशन भी बता दिया खांसी को जो ठीक करती है। ये जो सिरप है कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आपको खांसी चल रही है तो आप इसको ले सकते हैं, बस याद रहे कि आप घर में ही लें इसको, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना नीचे।